नमस्ते सारे प्यारे भाइयों को। तुम्हारे लिए मैं बहुत ही एक मजेदार चीज लेकर आया हूँ जो तुम्हारे एडिटिंग में बहुत हेल्प करेगी। तो सबसे पहले तुम ये सुनो। क्या? ये क्या बक रहे हो मादरचोद? तो भाई तुम्हें कैसा लगा ये साउंड इफेक्ट सुन के? तुमने सुना होगा कई वीडियो पे ये साउंड इफेक्ट, पर लेकिन मेरे पास है ना सीआईडी के कम से कम 50 साउंड इफेक्ट है। अब वो मिलेंगे मेरे टेलीग्राम चैनल पर। तो भाई वेट क्यों कर रहे हो, आ जाओ जल्दी से और मेरे टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाओ।